बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। अब इस बाइक की ये जो आवाज़ है बेसिकली किक की लगती है, लेकिन किक जो है वो बिल्कुल अपनी जगह पे सही खड़ी है। ये जो आवाज़ है बेसिकली क्लच साइड कवर से आ रही है। अब ये आवाज़ आपने चेक की, ये जो आवाज़ है बेसिकली क्लच साइड कवर से आ रही है। और ये आवाज़ है किस चीज़ की? हो सकता है आप किसी मैकेनिक के पास जाएं और मैकेनिक आपको ये बोले कि आपकी बाइक के इंजन में बहुत सारे इश्यूज़ हैं। हो सकता है आपको ये बोल दे कि किक स्प्रिंग की वजह से प्रॉब्लम आ रही है, किक स्पिंडल की वजह से प्रॉब्लम आ रही है, या और कुछ भी कह सकते हैं। लेकिन ये इंतहाई छोटा सा फॉल्ट है, इसको आपके सामने जो है वो क्लियर करते हैं। अब जब कभी भी आपकी बाइक से इस तरह की आवाज़ आए तो आपने सबसे पहला काम क्या करना है? आरपीएम स्क्रू जो है वो खोलना है। जिस जगह पे केबल लगी होती है वो स्क्रू आप अलग करेंगे और आरपीएम केबल जो है वो आप अलग करके बाइक को स्टार्ट करके आप चेक करेंगे क्या ये आवाज़ फिर भी आ रही है या नहीं आ रही। अब आप देख सकते हैं बाइक स्टार्ट हो चुकी है। आवाज़ जो है अभी इंजन के अंदर से ख़त्म हो गई है। जस्ट हमने आरपीएम केबल जो है वो इंजन से अलग की है। अब जब कभी भी इस तरह का इशू हो, आरपीएम केबल अलग करने से अगर जो आवाज़ ख़त्म हो जाए तो दो चीज़ों का प्रॉब्लम हो सकता है। एक, आरपीएम केबल जो है वो जाम हो सकती है। दूसरे नंबर पे पिन है ये भी जाम हो सकती है। अब सबसे पहले इसकी आरपीएम केबल जो है वो चेक करते हैं क्या वो जाम है। अब उसके लिए हमने इसकी हेडलाइट जो है वो खोल लेनी है। अब इसकी आरपीएम केबल हमने जो है वो अलग कर लिया है। अब सबसे पहला जो प्रॉब्लम, ये जो आरपीएम केबल है बिल्कुल जाम है। अब ये अगर जाम होगी तो डेफिनेटली नीचे जो आरपीएम गरारी लगी होती है वो प्रॉपर वर्किंग नहीं करेगी और नॉइज़ प्रॉब्लम जो है वो शुरू हो जाएगा। जब कभी भी आपकी बाइक के इंजन से इस तरह का नॉइज़ प्रॉब्लम आए तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने पहले इसकी आरपीएम केबल इंजन से अलग करनी है ताकि गरारी जो है वो डैमेज ना हो। अब इसकी केबल हम रिप्लेस करके ये चेक करते हैं क्या आरपीएम मशीन जो है वो तो नहीं प्रॉब्लम कर रही। अभी हम जो केबल फिट करने लगे हैं वो है क्रॉनलिफान कंपनी की आरपीएम CG125 केबल। बहुत ही ज़बरदस्त क्वालिटी की है। इसकी सबसे ख़ास बात यह है अगर आप यहाँ पे गौर से देखें तो इस केबल के अंदर जो वायर होती है उस वायर में ग्रीस लगी हुई है। अब बेसिकली केबल ख़राब होने की सबसे बड़ी वजह यही होती है कि केबल के अंदर जो वायर होती है उसमें रस्ट लग जाता है और वायर जो है अंदर जाम हो जाती है। अब जब ग्रीस लगी हो तो ये काफ़ी लंबे अरसे तक जो है चलती है और इसके अंदर जंग नहीं लगता और ये प्रॉब्लम नहीं करती। अब इसको हम फिट करते हैं। आरपीएम केबल जो है अल्हम्दुलिल्लाह फिट हो चुकी है। अभी बाइक को स्टार्ट करते हैं। अभी आप गौर से देखें कि आरपीएम केबल जो है अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल सही फिट हो चुकी है और इंजन में आवाज़ जो है वो भी नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ आवाज़ थी आरपीएम केबल जाम होने की वजह से। इंजन में आरपीएम गरारी जो है अगर कुछ टाइम और चलती हो सकता है फिर वो डैमेज हो जाती, फिर न्यू केबल फिट करने के बाद भी आवाज़ आनी थी। अब ये कुछ फॉल्ट ऐसे होते हैं कि अगर इनको इग्नोर किया जाए तो आपका काफ़ी सारा नुकसान हो जाता है। ये फॉल्ट भी उनमें से एक था। अगर फॉर एग्जांपल इस फॉल्ट को ऐसे ही इग्नोर करके चलाया जाता तो फिर क्या होना था कि आपको क्लच साइड खुलवा के आरपीएम गरारी जो है वो भी रिप्लेस करवानी पड़ती। तो हमेशा कभी भी इस तरह के फॉल्ट पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करें और वक्त पर इसको जो है वो ठीक करवाएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफ़िज़।